मांग थी, संघर्ष था कि भोपाल से रेवा के लिए एक और ट्रेन मिले। तो मैं बधाई देता हूं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, धन्यवाद करता हूं माननीय अश्विनी वैष्णव जो हमारे रेल मंत्री हैं उनको, कि उन्होंने बहुत छोटी अवधि में हमारी मांग पर 13 नवंबर को खुले मंच से मांग की गई थी और 25 जुलाई को उस पर हस्ताक्षर हो गए। इतनी छोटी अवधि में हमको एक ट्रेन की सौगात मिली है। मैं विंध्य वासियों को बहुत बधाई देता हूं, रीवा वासियों को बधाई देता हूं और नेतृत्व का बहुत आभार व्यक्त करता हूं।